पिछले पार्ट में हमने देखा कि डीन कहता है कि कहाँ है कैमरे, अच्छा प्रैंक था। ड्रैगन कहता है कि यह कोई प्रैंक नहीं है, ये टीपॉट तुम्हारे पास है, इसलिए तुम मेरे मालिक हो, सिर्फ 3 विश तक। तो डीन कहता है कि इसमें घुसते कैसे हो, ये कितना छोटा है। इस पर ड्रैगन कहता है पैर मत लगाओ इसे। तभी वहाँ कुछ गुंडे आ जाते हैं जो कि उस टीपॉट को चुराना चाहते हैं। तो डीन वहाँ से भागता है और कहता है कि आई विश में फाइट करनी सीख जाता। तो एक गुंडा उसके पकड़कर नीचे गिरा देता है और दूसरा जैसे उस टीपॉट को उठाने लगता है तो डीन अच्छी तरह से फाइट करनी सीख जाता है और उन दोनों गुंडों को अच्छी तरह से सबक सिखाता है और तीसरे टकले से जान बचाकर खुद घर भाग जाता है। अगली सुबह डीन की मम्मी कहती है डीन उठ जा। तो डीन नींद में कहता है कि मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा और फिर उठ जाता है और उसकी मम्मी काम पर जाने के लिए तैयार होती है और डीन का पैर टीपॉट से फिसल जाता है और सारा सामान नीचे गिरने लगता है। तो डीन उस सामान को हवा में ही पकड़ लेता है। अगले पार्ट के लिए लाइक जरूर करें, हम समझ जाएंगे।